बूढ़ी दादी के पास एक बत्तख थी जो रोज सिर्फ एक अंडा देती थी। दादी को ज्यादा अंडों की चाहत हुई तो उसने बत्तख को एक जादू इंजेक्शन लगा दिया। इंजेक्शन लगते ही बत्तख बेतहाशा अंडे देने लगी। वह उड़कर आसमान में पहुंच गई और बादलों पर बैठकर अंडे देने लगी। कुछ ही देर में पूरे शहर में अंडों की बारिश होने लगी। सड़कें, घर, गाड़ियाँ सब अंडों से ढक गए। अंडों की बाढ़ आ गई। लोग फिसलने लगे, गाड़ियाँ टकराने लगी और बच्चे अंडों में कूदकर खेलने लगे। रेस्क्यू टीम आई। उन्होंने बत्तख को पकड़कर उसका इलाज किया। तो आगे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बत्तख ने अंडे देने बंद कर दिए, लेकिन अब बत्तख उदास हो गई क्योंकि किसी ने उसके अंडों को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।